AMC Economic Chairman and dear parents, आज लॉटरी का दिन है, टाइम हमें मिला है 9:30-10:30 के बीच में. टोटल वी हैव रिसीव्ड 646 एप्लीकेशन, आउट ऑफ दिस 231 एप्लीकेशन फॉर द आरटी, 86 एप्लीकेशन फॉर द सिंगल चाइल्ड, 2 फॉर द लेडीज वार्ड, जो हमारा विद होल्ड हो गया है, 80 फॉर द ईडब्ल्यूएस एंड डिफरेंटली एबल फ्री फॉर द टोटल 6 एप्लीकेशंस. दी कैटेगरी वाइज हमें दिया है, कैटेगरी वाइज 50% हमारे पास आई है. लॉटरी के डेमो की बात की थी, लॉटरी का डेमो दिखाई चुके हैं आपको पहले भी, फिर दोबारा देख लेते हैं कि लॉटरी का डेमो कैसे होगा. टोटल एप्लीकेशन मान लो ये इतनी आई है तो हम उसको कैसे सबमिट करेंगे, जितने भी नाम हम इसे देखते हैं कि जितने भी एप्लीकेशन आए होंगे उसमें से हमें यहाँ पे शो करता है कितनी वैकेंसी है और कितने हमारे वहाँ पे सिलेक्शन होगा. तो सिलेक्शन उसके करने के लिए हमें सिर्फ लॉटरी पे क्लिक करना है और हमें यहाँ पे शो कर देता है कि पोस्ट लॉटरी वी गेट ए नंबर, ये सीरियल नंबर है, उसके भी यहाँ पे ही आपका एडमिशन का प्रोसेस स्टार्ट होगा. हम इस फाइल को एक्सपोर्ट करेंगे और वेबसाइट पे पब्लिश करेंगे, वहाँ से आप पेरेंट्स जो भी हैं वो उसको चेक कर सकते हैं कि हमारे बच्चे का नाम है या नहीं है. वो नोटिफिकेशन आज शायद आ जाएगा कि कहाँ तक के बच्चों के लिए एडमिशन दे रहे हैं, इसमें मेंशन भी होगा. लाइव की बात करें सेम ऐसे ही प्रोसेस सारे डेमो के लिए है, सिर्फ आरटी नहीं है, सिंगल गर्ल चाइल्ड का डेमो करना है तो हमारे पास जितनी भी एप्लीकेशन आई होंगी उसके लिए हम ऐसे ही बटन प्रेस करेंगे, उसको भी हमें सेम कर सकते हैं. साथ में आरटी के अलावा एससी एसटी ओबीसी या किसी और का भी लॉटरी करना है तो उनकी भी एप्लीकेशन के केस होंगे. हाँ, मैंने नंबर ऑफ एप्लीकेशन यहाँ पे लिखा होगा, एस सी कैटेगरी टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेशन को आपको सारा शो करता है. फाइनल लॉटरी की तरफ चलें तो लॉटरी में सबसे पहला ऑप्शन हमें आरटी का दिया है, डेट, नंबर ऑफ सेक्शन 3, नंबर ऑफ आरटी सीट अवेलेबल 30, हाउ मेनी नंबर ऑफ एप्लीकेशन बी रिसीव 231, आउट ऑफ 231 30 गोट दस मेरिट इन द आरटी आरटी कैटेगरी एंड दे आर गोट क्वालिफाइड फॉर दैट. We have just already pressed the button RT. We can see out of 231 only 30 student has given the lottery number. Beyond 30, they are given waiting list 1, 2, 3, 4. If anybody refused for getting the admission in the these 30 candidate, the next candidate waiting list 1 candidate shall be called and got the admission. This is the process for the RT. Similarly, after RT admission, we have ready for the differently able, and as we know horizontal categories are there, as differently able in SC, differently able in ST, differently able in OBC, differently able in general or OBC gravy layer. 4 different categories are there, different SC. In SC we have horizontal reservation, therefore it is one seat for the SC category on differently able students. How many applications we receive? Only one application, so it is after lottery we get the admitted, only lottery number 1. In case of ST there is no application received, so we can't conduct the lottery of the ST candidate. Then we move to differently able OBC. OBC we have again one seat. How many applications we receive? 2 applications we have received, means one is selected for the admission and another one is for waiting. We can see here the first one is got admitted and second one is the in the waiting list 1. If first one is refusing for the getting the admission, then second waiting list 1 will be called. In the case of differently able general or OBC creamy layer, we have 2 seats reserved for that, and out of these 2 seats we get 3 applications for the this category. After lottery draw we have selected 2 students and third one is going to waiting list number 1. Then thereafter we have category service category 1. Out of 120 seats, there are total 34 seats for the category 1, 2, 3, 4, 5. In 34, in category 1 itself, we get 43 applications, and after conducting the lottery, they are assigned as a lottery number 1, 2, 3, 4. Here it is not mentioned, waiting list 1, 2, 3. We have total all 43 category list as a number. 43. Out of 43, all are pointed as a lottery numbers. So as per their order, we call the names. If someone refused, we call the next candidate. So here waiting list is not there. Similarly in category 2, including 34 seats of category 1, they are to collect 26 as a candidate. Out of these 26, we are making a lottery and they are also assigned serial numbers, lottery numbers 1, 2, 3, 4, up to 26. After that, all the SC candidates, including RT, category 1,
एवरेज इन एनी कैटेगरी. दीज एस सी कैंडिडेट आर अगेन गिवन ए चॉइस फॉर द सिलेक्शन. इफ एस सी कैंडिडेट इज नॉट फुलफिल इन द कैटेगरी वन डी डिफरेंटली एबल आरटी लॉटरीज दे आर कॉल्ड फ्रॉम द एस सी कैटेगरी. दे आर टोटल 18 सीट्स आर देयर फॉर द एस सी कैटेगरी. आउट ऑफ 120 एप्लीकेशंस हम लकीली वी गेट ऑल द एस सी कैटेगरी लिस्टेड हियर एज ए वेटिंग लिस्ट. तो ये ऐसे लॉटरी करेंगे और हम उसके बाद उसको डाउनलोड कर लेंगे. लिस्ट हमारे पास बन जाएगी. प्रिंट निकालना है, ऑफिशियल में साइन कराना है, उसके बाद हम स्कैन करके इनको अभी वेबसाइट के लिए भेजेंगे. केवी सेट पर हम मार्क कर रहे हैं, वो उसके बाद कब निकालेंगे उसका नोटिफिकेशन आएगा और जल्द ही आपको वेबसाइट पे सारी लिस्टें अवेलेबल हो जाएगी. और एक ही प्लेटफॉर्म पे आपको पूरे इंडिया की सारी वेबसाइट, किसी भी स्कूल की कोई भी कैटेगरी वेबसाइट आप देख सकते हैं कौन सी लिस्ट में क्या है. जब आपने तीन जगह अप्लाई किया तो आप दूसरे स्कूल की लिस्ट देख सकते हैं. हम इसे कर चुके हैं तो हम प्रोसेस की तरफ चलते हैं प्रिंटिंग के लिए. तो टोटल 14 हमारी कैटेगरी बनाई है. इन 14 में से एक ही कैटेगरी में अप्लाई नहीं हुआ, बाकी सब में अप्लाई हुआ. तो सारी हमने लिस्ट निकाली है, ऑफिशियल से साइन करा रहे हैं और उसके बाद हम इसको वेबसाइट पर पब्लिश करने के लिए स्कैन करके अपलोड करेंगे. उसके बाद ये पब्लिश होगी और साथ साथ शायद नोटिस बोर्ड पर लग जाए, स्कूल के गेट पर नोटिस बोर्ड पर लग जाएगा. जितने कैंडिडेट को कॉल करेंगे उतने कैंडिडेट की लिस्ट वहाँ पर लगेगी जो हमारी वैकेंसी को फुलफिल कर रहे हैं. अगर वो वेटिंग में आएगा तो हम वहाँ पर लिख देंगे नेक्स्ट जो भी हमारा नोटिस लगेगा उसमें कंटिन्यू लिखा जाएगा कि आफ्टर नॉन टेकिंग ऑफ द प्रीवियस दे आर द नेक्स्ट कैंडिडेट. होप यू अंडरस्टैंड. अगर तो पूछ सकते हैं.